इन दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट जो बच्चे पेपर देने जा रहे हैं टाइपिंग का जो 25-26 में है, तो वो कैसे स्टार्ट करें और उन्हें कैसे करने की ज़रूरत है ताकि वो एग्ज़ाम में अपनी स्पीड क्वालिफाई कर लें और अच्छे नंबर पा के सिलेक्शन लें। तो सबसे पहले जो बिगिनर्स हैं उनके लिए तो मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं अच्छे से पूरा बताऊँगा कि जो बिगिनर्स कैसे सीखें 1 महीने या 2 महीने में कैसे अपनी टाइपिंग की स्पीड अच्छी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ए और इधर एल के साइड में जो ये बिंदु दिख रहे हैं यहाँ पे आपको ये वाली उंगली आपको रखनी है और उसके बाद में ये सारी ऐसे सीरियल वाइज आ जाएगी। फिर आप ये वाली जो ये दोनों फिंगर हैं ये एफ़ और जे पे रहेंगी, बाकी ये ऊपर ऐसे खिसक जाएगा, नीचे ऐसे खिसकेगा। उसके बाद जैसे कि क्या नाम, इसको आप देखिएगा ध्यान से, तो मैं भी टेस्ट करने जा रहा हूँ 2 मिनट का। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी बच्चे टेस्ट देंगे वो लगभग जैसे 10 मिनट का उनका टेस्ट है तो वो 1 मिनट तक बहुत आसानी स्लोली से करेंगे टाइपिंग, बहुत कोई जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसके बाद में जो बच्चे करेंगे फिर बीच में स्पीड को खींच सकते हैं, जैसे कि मैं अभी दिखाऊंगा आपको कि पहले आराम से करना है। फिर जैसे मेरा 2 मिनट का टेस्ट है तो मैं 30 सेकंड या 25 सेकंड आराम से करूँगा, फिर उसके बाद में मैं अपनी स्पीड बढ़ाऊँगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अब हमें आराम आराम करनी है, शुरू में गलती नहीं करने की कोशिश करनी है। आपकी स्पीड आराम से आ जाएगी, कितना भी धीरे करोगे स्पीड आ ही जाएगी। अब आपको स्पीड थोड़ी बढ़ा देनी, जैसे टाइम मतलब होता रहे 1 से मिनट ज़्यादा हो जाए आप अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि मेरी स्पीड में आपको भी दिखाने जा रहा हूँ कि मैंने 2 मिनट में कैसे करा। आपको क्या करना है कि ऐसे ही स्लोली करना है, 10-15 या 20 सेकंड या 1 मिनट जैसे भी हो स्लोली करो, उसके बाद में आप स्पीड अपनी बढ़ा सकते हो। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना। अब मैं आपको अपनी स्पीड दिखाने जा रहा हूँ, बल्कि मैंने बहुत धीमे ही करने की कोशिश करी है। तो ये मेरी 59 स्पीड निकली है, आप देख सकते हो। और एक्यूरेसी जो है ये है 57%। 59 की स्पीड है, 96% एक्यूरेसी है और नेट स्पीड जो हमारी 57 निकली है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको एग्ज़ाम में क्या करने की ज़रूरत है कि आराम से करना, 1 मिनट 1.5 मिनट तक स्लो करना, फिर आराम से तेज़ करना। मैंने बहुत स्लो करने की कोशिश करी है तब जाके इतनी स्पीड आई है। अब सोचो अगर आप लोग और भी स्लो करोगे तो आपकी 30 की स्पीड तो आनी ही आनी है। और जो मेन खेल रहेगा वो एक्यूरेसी का रहेगा। इंग्लिश वालों के लिए ये, हिंदी वालों के लिए भी सेम ही सलाह है, क्योंकि मैं हिंदी टाइपिंग नहीं जानता हूँ, इसलिए मैं हिंदी में आपको प्रैक्टिस करके नहीं दिखाऊंगा। लेकिन जिन लोगों की स्पीड अगर 25 है या 30 के आसपास है, बाउंड्री पे है दोनों में, तो आप मतलब अपने आप को धैर्य बना के रखिए और कोशिश करिएगा कि वहाँ स्लो करके और अच्छा करके आप एक्यूरेसी के साथ करेंगे। भले ही आप 25 की स्पीड से निकालें, लेकिन एक्यूरेसी के साथ करेंगे तो आपकी ज़रूर आएगी। ठीक है दोस्तों, बाकी जो बिगिनर्स हैं, जो हमारे दोस्त हैं जो भी टाइपिंग सीख रहे हैं, उनके लिए मैं फुल वीडियो एक बनाऊंगा जिसमें उनको कैसे करनी है और रेगुलर बेसिस पे उनको समझाऊंगा ताकि वो 1-1.5 महीने में सीख सकें और जो CHSL या जो भी अन्य एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके लिए जो है अपने एग्ज़ाम के लिए अच्छा कर सकें। थैंक यू, जय हिंद।